अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं 385 फॉर सेल 2018 मॉडल है। इधर अभी एक रहने तो मालिक ने फ़ोन नंबर ही देने तो उनकी कीमत ही दसने जी। जी शो तो नज़र मार लो जी, चंगी पई है शो, काफ़ी अच्छी पई है शो, बिल्कुल बेदाग गड्डी है जी, कोई कम नहीं सोने वाला। तो कुछ घंटे ही चली हुई है जी। बाकी आप बैक टायर तो नज़र मार लो जी, चंगे पैन है जी, कोई नहीं एडे घसे हुए या इतने कोई नहीं यूज़ हुए। पैंथर द टायर पे भाई जी, बाकी रिम मत नजर मार ले, रिम चंगे पैन बेदाग रिम पैन। बाकी यार देख ले, माड़ी गार्डन तो नजर मार ले, तो बैक सीटें लगी हुई है, इस तो नजर मार ले जी। हिच वगैरह इन कोई नहीं लगी है जी। बाकी पिछवा टूबा शत नजर मार ले, टूबा चंगी पई, कोई लीकेज वगैरह नहीं है। 18 मॉडल है जी। दूसरी ट्यूब तो नजर मार ले जी। 0 मीटर गड्डी है जी बाजी। बाकी दूसरा माड़ी गार्ड वेख ले, तो पल्ले वेख ले, शो द रंग। बाकी स्टेयरिंग दी लुक, कोई मीटर तो नज़र मार ले जी। भाई व्हाट्सएप आया, अगर तू सभी भाई कोई ट्रैक्टर सेल कराना चाहता है तो कमेंट में अपना नंबर दे दी, मैं रब्ता कर लेंगे। 700 तो उत्ते कोई चले घंटा है भाई जी, 720 घंटा चले मेरे वेखने च। बाकी हमारी गार्डन तो नज़र मार ले, बेदाग पहने माड़ी गार्ड, कोई चेटे वगैरह नहीं है, देख सकते हो जी। बाकी गियर बक्स से तो नज़र मार ले, गियर बक्स से बिल्कुल बेआवाज़ है जी, हिस्सा ही बेआवाज़ है। 0 मीटर गड्डी कि चाबी नहीं लगी है इन वजह तक। दूसरी साइड तो शो तो पल्ले तो नज़र मार ले, चंगे पहने। बाकी देख ले जी, पंप रंग रोगन सारा वेख ले, चेसी कलर दा आप दाना वाली जाग वेख ले जी। टायर दूसरा वेख ले जी। भाई जी कापी दी बनी हुई है जी, कागज बिल्कुल क्लियर ही नहीं जी। बाकी नज़र मार सकते हो जी हर चीज़ है। टायर फ्रंट वेख ले, ते चेसी पतरी वेख ले जी। 18 मॉडल चेसी पतरी ते लगी है नहीं। ये दे कलर सारे वेख ले, जनरेटर दा नज़र मार ले। बाकी अंदर नज़र मार ले जाली नू, 0 मीटर पाई ने अंदर ही 0 मीटर पिया जी। तो मालक ने नंबर तो डिस्क्रिप्शन ही मिल, वैसे तो डिमांड की गल की जाए तो डिमांड है 14 लाख रुपये ने जी। बाकी आप जाके वादा घाटा कर लवे जी। तो जो भाई साढ़े चैनल पे नवे हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, दिए गए घंटे के निशान को दबाना ना भूलें ताकि हर आने वाली वीडियो आपसे मिस ना हो। तो चल भाई अब इजाज़त दीजिए, वीडियो लाइक कर दिए जी, बड़ी मेहरबानी। मिलते हैं किसी और वीडियो च। अल्लाह हाफिज़।